न जाने कब से उम्मीदें कुछ बाकी है। हेलो फ्रेंड्स, आपका बहुत बहुत स्वागत है मेरे YouTube चैनल कुछ नया सीखते में। आइए दोस्तों, आज करते हैं एक हेलीकॉप्टर की अनबॉक्सिंग। दोस्तों, मैं हर एक दिन बाद एक टेक न्यूज़ वीडियो और या फिर कुछ भी नई चीज़ की वीडियो लाता रहता हूं। दोस्तों, अगर आपको पसंद आए मेरे वीडियोस तो प्लीज़ लाइक और शेयर जरूर करें। दोस्तों, अगर आपको मेरा चैनल अच्छा लगे तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि आपको मेरी आने वाली हर वीडियोज़ की नोटिफिकेशन मिल जाए। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं अनबॉक्सिंग। सब्सक्राइब करें मेरा यूट्यूब चैनल कुछ नया सीखते हैं और बेल आइकन को दबाएं सबसे लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियोस पहले देखने के लिए। बहुत ही अच्छे से पैक करके दिया गया है फ्लिपकार्ट की तरफ से। दोस्तों चलिए मैं आपकी इसको खोलता हूँ। तो दोस्तों अभी तो ये कट नहीं रहा है, थोड़ा काटने में प्रॉब्लम हो रही है। दोस्तों एक बहुत ही अच्छा हेलीकॉप्टर है और दोस्तों मैंने इसको देखने के बाद ऑर्डर किया था। अभी देखिए ये खुल गया है। अब मैं इससे निकालने वाला हूँ। एक सेकेंड दोस्तों, देखिए ये अच्छे बहुत ही अच्छे क्वालिटी के गुब्बारे वाले प्लास्टिक से इसे एडजस्ट किया गया। और दोस्तों इसके साथ साथ देखिए इसमें रेड कलर का रैपर है, कुछ पीछे मैनुअल दिए गए हैं दोस्तों। और ये देखिए अब आगे से बगल से, ठीक है दोस्तों। ऊपर इसके रिमोट कंट्रोल की सिस्टम्स क्या हैं वो सब दिए गए हैं दोस्तों। इधर बगल में देखिए और चारों तरफ से इसको देख लीजिए दोस्तों। अब मैं इसे खोलता हूँ। ओके दोस्तों, अभी लग रहा है इस पर टेप लगा हुआ है, मैं इसको काट दूँ। चलिए दोस्तों तो खोलते हैं इसके बाद। और ये देखिए कार्टन में इसे बहुत ही बढ़िया से बहुत ही अच्छे गत्ते में इसको रख के मुझे फ्लिपकार्ट की तरफ से दिया गया है दोस्तों। ये देखिए कितना कूल सा गैजेट है, कितना अच्छा सा हेलीकॉप्टर है दोस्तों। एक कितना छोटा सा है, बहुत ही सुंदर है दोस्तों। इसकी कुछ मैनुअल कॉपी दी गई है दोस्तों। ये देखिए कितना अच्छा सा रिमोट है, इसमें सब बटन्स दी गई हैं इसको उड़ाने के लिए या फिर इसको चलाने के लिए दोस्तों। इसके साथ साथ देखिए पीछे सेल लगाने के लिए भी दिया गया है दोस्तों। अब चलिए मैं निकालता हूँ इस हेलीकॉप्टर को। और ये एक नंबर का इसको पैकिंग किया गया था दोस्तों। इस पैकिंग से मैं बहुत ही खुश हुआ हूँ क्योंकि एकदम सेफ्टी, मैं तो सोचा नहीं था कि इतना सेफ्टी मेरे पास आएगा, लेकिन दोस्तों एकदम एक नंबर का सेफ्टी मेरे पास ये आया है। और इसके साथ साथ मैं बहुत खुश हूँ। देखिए दोस्तों अब मैं इसके काट के निकालता हूँ। थोड़ी सी प्रॉब्लम हो रही है दोस्तों क्योंकि मैं इसे पहली बार ओपन कर रहा हूँ अभी आप लोगों के सामने। देखिए दोस्तों कितना कम्पैक्ट सा एक छोटा सा किड्स हेलीकॉप्टर है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक करें दोस्तों, कुछ नया सीखते चैनल को। दोस्तों बहुत बहुत धन्यवाद आपका मेरा ये वीडियो देखने के लिए एंड मेरी अनबॉक्सिंग देखने के लिए दोस्तों। और अगर आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक करें मेरे वीडियो को और दोस्तों सब्सक्राइब करें मेरा चैनल कुछ नया सीखते हैं और बेल आइकन को दबाएं ताकि मेरी आने वाली हर वीडियोज़ आपको मिल सके दोस्तों। इसके साथ साथ मैं आपको बता दूं कि प्लीज़ कमेंट करें कि मैं कैसी वीडियोज़ बनाऊँ। अगर आ रही हो कोई मन में बात तो प्लीज़ मेरे कमेंट बॉक्स में लिख दें। अगर आप मुझे फॉलो करना चाहते हैं तो सारी मेरी सोशल साइट्स की लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगी, वहाँ से फॉलो करें। और दोस्तों इसके साथ साथ मेरा व्हाट्सएप नंबर भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, मुझे व्हाट्सएप करें। थैंक यू दोस्तों, थैंक यू। जय हिंद, जय भारत।